फरीदाबाद में लॉकडाउन के बाद सिविल अस्पताल की आम ओपीडी बंद कर दी गई और खांसी, जुकाम व बुखार से पीड़ित मरीजों के लिए स्पेशल ओपीडी बनाई गई, जहां करीब आधा दर्जन डॉक्टरों की टीम एक साथ बैठकर इन लक्षणों वाले मरीजों को देख रही है। ऐसे मरीजों की एक लंबी कतार लगाई जा रही है और एक दूसरे मरीज के बीच में 1 मीटर की दूरी भी रखी जा रही है, जिसके बाद डॉक्टर के सामने बैठने पर भी 1 मीटर की दूरी पर्याप्त रखी गई है। फरीदाबाद सिविल अस्पताल के आरएमओ डॉक्टर नवीन कुमार ने बताया कि फिलहाल सिविल अस्पताल में सीजनल बुखार के मरीज ज्यादा हैं। अगर किसी को खांसी व जुकाम की शिकायत हो रही है तो वे भी कोरोना वायरस के डर के चलते अपनी जांच कराने के लिए अस्पताल पहुंच रहे हैं। ऐसे लोगों को डॉक्टर नवीन कुमार ने संदेश देते हुए कहा है कि पैनिक ना हो और सीजनल बुखार व खांसी जुकाम से घबराएं ना, साथ ही ज्यादा परेशानी होने पर पास के ही अस्पताल में जांच कराएं। तो वही लोग ज़्यादा हमारे पास आ रहे हैं, जबकि ये जो फीवर कॉमन जो आ रहा है वो सीजनल है, जो कॉमन कोल्ड फ्लू वगैरह होता है। लेकिन लोगों के डर में मन में डर इतना ज़्यादा बैठ गया है कि उनको सबको ये लगता है कि उनको कोरोना हो गया। तो हम लोग उनकी काउंसलिंग्स करते हैं, उनको समझाते हैं, तो जो सीज़न की दवाई है वो देके उनको। एहतियात क्या बरती जा रही है यहाँ पर? फिर भी हमारे यहाँ पे हम लोग ने डिस्टेंस मेंटेन किया हुआ है। सब जो पेशेंट्स आ रहे हैं सबको हम बोल रहे हैं कि आप अपना मास्क वगैरह लगा के आएँ। सैनिटाइजर्स हमने अपने पास रखे हुए हैं और हम हर एक पेशेंट्स के बाद जो है वो सैनिटाइज अपने आप को कर रहे हैं पर्सनल प्रोटेक्शंस के लिए, और उनको समझा रहे हैं कि वो अपने घर में बैठें और अपने आप को सेल्फ क्वारंटाइन करके रखें सबके सब। वहीं आम ओपीडी में सिर्फ गर्भवती महिला और छोटे बच्चों की जांच की जा रही है। बाकी सभी बीमारियों से संबंधित ओपीडी को बंद कर दिया गया है।